हेलो एवरीबॉडी, वेलकम टू माय चैनल। आज हम लोग एक टाइपिंग टेस्ट देखेंगे जो कि बिल्कुल फ्री है, जो कॉस्ट कैसे हम अपने लैपटॉप पे चला सकते हैं। तो उसके लिए हम लोगों को क्रोम ब्राउज़र ओपन करना होगा। ये क्रोम ब्राउज़र पर हम लोगों को टाइप करना है, गूगल पे जाके टाइपिंग टेस्ट होगा, ये हम लोग क्लिक करना है। जैसे ही हम लोग इसको सर्च करेंगे, उसके बाद इस तरह का इंटरफेस एक आएगा। इस इंटरफेस में जो सबसे पहला वाला जो होगा, ये जो फर्स्ट लिंक है, एक मिनट, ये जो फर्स्ट लिंक है इस पर हम लोग को जाना है, जो हम राउंड किए हैं। जैसे ही हम लोग इस पर क्लिक करेंगे, एक ये खुलेगा इंटरफेस। यही हम लोग का फ्री टाइपिंग टेस्ट है, जो बिल्कुल फ्री है, जिसको आप लोग डायरेक्ट वेबसाइट पे से चला सकते हैं। यहाँ पर आप लोग को बहुत सारा मिल जाएगा, पेज मिल जाएगा, ऐसे लेसन टाइप का लेसन यहाँ पर है, लेसन टाइप का मिल जाएगा। यहाँ से आप लोग सीख सकते, गेम्स वगैरह भी है। यहाँ पर आप लोग को बहुत सारा चीज़ मिल जाएगा, जो कि आपको लोग को डाउनलोड करने की ज़रूरत नहीं है, आप लोग डायरेक्ट सर्च करके चला सकते हो। यहाँ पर टेस्ट हो गया, टाइमिंग लिखा हुआ है 1 मिनट, 3 मिनट, 5 मिनट। सो थैंक यू।